हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब। मैं हूं लोकेश, आप देख रहे हैं इट्स लोकेश। और आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इसकी। तो ये क्या है? ये है शेडो ब्लेड रेड गियर की तरफ से आने वाला MK853 कीबोर्ड, मैकेनिकल कीबोर्ड, जिसके अंदर आपको क्या मिलती है, ब्लू स्विचेस आपको इसके अंदर देखने को मिलता है। जेक अप्रूव कर देगा इसको, थोड़ी देर में जेक देख लेगा और जेक को अगर पसंद आएगा तो ये नहीं है, बाकी हम देख लेंगे क्या कर सकते हैं इस कीबोर्ड के साथ। तो ये मैंने पर्सनल यूज के लिए लिया है। और इस कीबोर्ड के तो इसके अंदर आपको मिलेगी 104 कीज, क्योंकि फुल कीज के साथ आता है। आपको इसके अंदर मीडिया कीज भी मिल जाएगी, आपको इसके अंदर वॉल्यूम नॉब भी मिल जाएगा, जिससे आप प्ले और पॉज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है आपको। और जो इसके अंदर आपको अलग अलग जो चीज़ें मिलती है वो आपको यहाँ पे बॉक्स पे दे रखी है। बॉक्स कंटेंट्स आपको थोड़ी देर में मिल जाएंगे। अनबॉक्सिंग आप देख सकते हो। ये है हमारे पास रेड गियर का शेडो ब्लेड MK853 गेमिंग कीबोर्ड। सो इसके अंदर हमको मिलते हैं ब्लू स्विचेस। इसके बाहर आपको दे रखा है, इस पर ब्लू स्विचेस मिलते हैं। ऐसा कुछ डिज़ाइन है जो कि अपन थोड़ी देर में देखने वाले हैं। यहाँ पे कुछ और स्पेसिफिकेशंस दे रखी है, आप देख सकते हो। डुअल शॉट कीज़ है इसके अंदर, मेटेलिक बॉडी है, 22 स्पेक्ट्रम मोड्स दे रखे हैं, वेस्ट रेस्ट दे रखा है आपको, और एंटी गोस्टिंग कीज़ है, मीडिया कीज़ दे रखी है, विंडोज़ लॉक भी दे रखा है और माइक्रोज भी आपको मिलेगी। और यहाँ इन्होंने लिख रखा है मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड टूर्नामेंट एडिशन। और अपन को देखते हैं इस पर और क्या क्या देखने को मिलता है। इधर तो कुछ नहीं है, इस साइड भी कुछ नहीं है। और तो पीछे आ जाते हैं, हम देखते हैं यहाँ क्या क्या मिल रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो आप, टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस कुछ दे रखी है, प्रोडक्ट का नाम दे रखा है। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे नंबर ऑफ कीज़ दे रखी है, 104 कीज़ है इसके अंदर। स्विचेस आपको मैकेनिकल मिल जाएंगे। ऑल कीज़ आर एंटी गोस्टिंग। एंटी गोस्टिंग का मतलब ये होता है कि आप किसी भी 2 की, 3 की, 4 की, 5 की, कितनी भी की को एक साथ प्रेस करो वो रजिस्टर होगी, आपको कोई दिक्कत नहीं है। आप कितनी भी कीज़ एक साथ प्रेस कर सकते हो। एंटी गोस्टिंग की सारी मिल जाती है आपको। वेट जो मिलता है हमको इसके अंदर मिलता है 1300 ग्राम्स। तो ये 1 किलो से ज़्यादा है और इसीलिए बहुत भारी सा लग रहा है। यहाँ पे और कंपनी के बारे में कुछ दे रखा है, आप चाहो तो पढ़ सकते हो इसको। और यहाँ पे भी हमें इसके बारे में कुछ स्पेसिफिकेशंस दे रखी है और यही दे रखा है आपको इसके अंदर की एंटी गोस्टिंग कीज़ है सारी, और स्पेक्ट्रम मोड्स आपको मिलते हैं। इजी टू एक्सेस मीडिया कीज़ है जो कि ये दे रखी आपको, बहुत प्यारी है वैसे तो देखने में। और यहाँ पे वापस से यही, आप इसको विंडोज़ और मैक दोनों के साथ यूज़ कर सकते हो। तो देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या है। वापस से इसको ऐसे रखते हैं और अब इसको खोलते हैं। तो ये इसका देखो, जब भी आप कोई प्रोडक्ट लो तो चेक कर लो उसकी सील को। ये मैंने ओपन कर दिए तो खोलते हैं। बड़ा भारी सा बॉक्स था, ये खोल दिया हमने। सो देखते हैं व्हाट वी गॉट हियर। ओके, तो हमें मिलता है सबसे पहले, ओ क्लिक का साउंड आया आपको? तो सबसे पहले हमको मिलता है एक रेड गियर का स्टिकर। ऐसा कुछ स्टिकर रेड गियर का साइड में रखते हैं। और मिलती है एक यूज़र मैनुअल, जिसमें आपको दे रखा है कि आप इसके स्पेक्ट्रम मोड्स कैसे चेंज कर सकते हो और ये सब। ये आप पढ़ सकते हो चाहो तो, ये बड़ी इन्फॉर्मेटिव है। और अब जो मेन कंटेंट है अपने सामने वो है ये कीबोर्ड। ठीक है, तो ये कीबोर्ड हमको मिल गया है और ये कुछ ऐसे आता है पॉलीथीन में, सॉफ्ट सी। तो ये है कीबोर्ड। तो आप देख सकते हो मेटल बॉडी है, ये मेटल बॉडी। और क्लिक साउंड सुनो आप इसका। और ये है जो वॉल्यूम अप एंड डाउन करना है और प्ले और पॉज के लिए। ठीक है, तो ऐसा कुछ कीबोर्ड है। देखो, देख सकते हो आप कितना प्यारा है, बहुत भारी है, सच बता रहा हूँ मैं आपको। और आपको इसके अंदर मिल जाती है ब्रेडेड केबल। ब्रेडेड केबल मिलती है आपको इसके अंदर। ये देखो, अच्छी खासी लेंथ है केबल की, कोई दिक्कत नहीं है, आप जैसे चाहो यूज़ कर सकते हो। तो ये तो हो गया कीबोर्ड। अब इसको साइड में रखते हैं और इसका आर्म रेस्ट भी बाहर निकालते हैं। तो ये तो कीबोर्ड है और ये है इसका आर्म रेस्ट और की कैप पुलर। तो ये रहा की कैप पुलर जो आपको इसके साथ मिल जाता है, जो कि ऑलमोस्ट सारे मैकेनिकल कीबोर्ड्स के साथ आपको मिलेगा। इसके यूज़ से ही आप कीज़ को निकालना, बाकी उनका डैमेज होने का खतरा हो सकता है आपको। तो की कैप पुलर आपको मिल रहा है, इससे आप किसी का गला भी दबा सकते हो। मजाक कर रहा हूँ, असली में मत दबा देना। तो ये है आर्म रेस्ट, ये आर्म रेस्ट। तो ये अपन को मिल गए आर्म रेस्ट और कीबोर्ड। अब आप सोच रहे हो इसको लगाएंगे कैसे? कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ जाना है, इसको थोड़ा सा यूँ करना है और ये देखो कितना ईजी है, कितना ईजी है। देखो लग गया ना, ये देखो। तो ऐसा कुछ है ये। और अभी अपन इसको लगा के देखते हैं इसकी लाइटिंग कैसी है।
22 मोड्स आपको इसके अंदर मिलेंगे, डायल मिल रहा है, ये मुझे बड़ा प्यारा लगा। और ये मैं आपको बता दूं, ये मैंने मेरे पर्सनल यूज़ के लिए लिया है और मुझे बड़ा प्यारा लगा ये इस प्राइसेस के अंदर। तो ये है लाइट चेंज करने के लिए। ये जो ब्लिंक कर रही है ना लाइट है, ये एक्चुअली ब्लिंक नहीं कर रही है, ये कैमरा की वजह से कर रही है। कैमरा में वो रिकॉर्ड होती टाइम ब्लिंक कर रही है, ऐसे ये स्टेबल है। सो ये दबाते हैं आपके लाइट्स का ये स्पेक्ट्रम आ जाएगा, फिर ये आ जाएगा, फिर ये आ जाएगा। तो ऐसे 22 स्पेक्ट्रम्स है एलईडी। तो आपको एक और चीज़ बता दूं मैं कि इसके अंदर जो आपको ये लाइट्स मिलती है वो एक ही कलर में मिलेगी। लाइक आप चाह रहे हो कि कलर अलग अलग हो तो कलर अलग अलग नहीं होगा, ये कलर सेम ही रहता है हमेशा। लाइक आप पैटर्न चेंज कर सकते हो इसके जलने का, बाकी जो ये कलर है ना, जैसे यहाँ पे ग्रीन कलर है, यहाँ पे रेड कलर है, यहाँ पे ब्लू कलर है और यहाँ पे वाइट कलर है, तो ये वैसा ही रहेगा, ये चेंज नहीं कर सकते हो आप। ये सिंगल लाइट है एक बटन के अंदर, तो वो कलर वही रहेगा, बस स्पेक्ट्रम्स चेंज होते हैं और वो यहाँ से होता है। फंक्शन प्लस यहाँ पे लाइट का सिंबल दे रखा है, देखो ध्यान से, इसको जैसे दबाओगे ना आप तो ये लाइट चेंज होगी, ये बटन चेंज होगी, ठीक है। तो ये तो हो गया अपना कीबोर्ड, ये कीबोर्ड। और ये रहा वॉल्यूम का, ठीक है। इससे वॉल्यूम अप एंड डाउन कर सकते हो, पुश और स्टार्ट कर सकते हो इससे। और भी वॉल्यूम कीज़ आपको यहाँ पे मिल जाती है, मल्टी फंक्शन 104 कीज़ मिलती है आपको। अब आ जाते हैं हम स्क्रीन पे और आपको बताता हूँ मैं कि इसका सॉफ्टवेयर कहाँ है। तो सॉफ्टवेयर ये रहा इसका, रेड गियर का, रेड गियर की तरफ से मिलेगा आपको इसका सॉफ्टवेयर। तो इसमें आपको रेड गियर की तरफ से सॉफ्टवेयर मिल रहा है, ये रहा। तो ये है रेड गियर का शैडो ब्लेड, देखो देख सकते हो आप, सॉफ्टवेयर है, डेडिकेटेड सॉफ्टवेयर है। और यहाँ से आप लाइटिंग सेट कर सकते हो इसकी। जो देखो मैं बताता हूँ, जो ब्राइटनेस कम करेंगे ना अपन, ये देखो ब्राइटनेस जैसे कम कर रहे हैं, ब्राइटनेस कम हो रही है, ठीक है। स्पीड यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो आप, ये जैसे कि मैं अभी बताता हूँ आपको, ये स्नैक वाला मोड ले लिया, ठीक है। तो देखिए स्नैक वाला मोड है और ये हो गया, ये ऐसे मोड आप स्क्रॉल डाउन करोगे ना वैसे वैसे मोड चेंज होते रहेंगे, देखो ये मोड चेंज हो रहा है। तो आप इसकी स्पीड दो तरह से सेट कर सकते हो, एक तो ऐसे कि आप यहाँ से ये एक बार चेंज करते हैं थोड़ा सा, तो ये देखो ये है। अब आपको स्पीड चेंज करनी है तो एक तो आप ऐसे कर सकते हो, फंक्शन यहाँ पे देखो आपको दे रखा है माइनस प्लस, तो ये बीच वाला जो है ये ब्राइटनेस के लिए और ये है इसकी स्पीड के लिए। तो जैसे आप दबाओगे फंक्शन प्लस, ठीक है, प्लस जैसे दबाओगे ना स्पीड बढ़ जाएगी और माइनस दबाओगे तो कम हो जाएगी। और एक और चीज़ ध्यान रखना, अगर ये ब्लिंक होती है इसका मतलब आपने मैक्सिमम कर लिया, मैक्सिमम मिनिमम कर लिया है, मैक्सिमम आपने ये वाली कर ली है प्लस ब्राइटनेस। तो ये जब ब्लिंक होने लग जाए तब समझ लेना कि वो मैक्सिमम हो गई है उस जगह पे। तो ये देखो ये मिनिमम हो गई है अभी, अब इसको तेज़ करेंगे अपन, ये देखो फुल तेज़ हो गई है। तो ऐसे कुछ कर सकते हैं। और अपन इसके अंदर माइक्रोस भी सेट कर सकते हैं, देखो ये ऑप्शन अपन को मिलता है माइक्रोस के लिए। तो यहाँ से अपन माइक्रोस सेट कर सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करोगे आप सोच रहे हो माइक्रोस कैसे सेट करें, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ना तो ये देखो ये पूरा खुल गया है, जहाँ पे आप फंक्शन कीज डाल सकते हो, मीडिया कीज, सिंगल कीज, माइक्रोस। तो आपको डेडिकेटेड सॉफ्टवेयर मिल जाएगा। और ये सॉफ्टवेयर आपको कहाँ से डाउनलोड करना है ये मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि थोड़ा सा ट्रिकी सा है। आई डोंट नो इनकी वेबसाइट पे है या नहीं है, बट सॉफ्टवेयर के साथ ये बहुत अच्छा काम करता है, कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर। और सच बताऊँ तो चलाने में बड़ा अच्छा है। और ये जो इसका वॉल्यूम का है देखो, यू नो, तो ये देखो इससे वॉल्यूम अप एंड डाउन होता है, ठीक है। ये देखो इससे वॉल्यूम अप एंड डाउन होता है और इसको इससे गाना प्ले और पॉज भी होता है, ठीक है। ये आप दबाओगे तो ऐसा कुछ इसका सॉफ्टवेयर डेडिकेटेड, जिसमें यहाँ पे सेटिंग्स में आपको कुछ नहीं मिलेगा, रिस्टोर का मिलेगा। प्लस यहाँ पे लाइट सेट कर सकते हो आप, और चाहो तो कोई से भी देख लो, इतने सारे इसके अंदर लाइट के मोड है, ठीक है। आप कोई सा भी एक चूज़ कर सकते हो। तो मैंने इसको देखा GTA 5 में चला के, तो इसका जो रिस्पॉन्स है वो अनबिलीवेबल है, बहुत शानदार रिस्पॉन्स है। मैं फर्स्ट टाइम मैकेनिकल कीबोर्ड यूज़ कर रहा हूँ, तो सच बता रहा हूँ जो इसका क्लिकिंग साउंड है वो बहुत प्यारा है, जैसे आप सुन सकते हो अभी। कंटेंट्स में हमको क्या क्या मिलता है, देखो बॉक्स कंटेंट में हमको मिलती है यूज़र मैनुअल और 3-4 चीज़ें, और रेड गियर का एक स्टिकर और एक की के पुलर मिलता है आपको। तो ये जो बेसिकली जो कीबोर्ड है ना, ये MK853, तो ये किसी और कंपनी का है, और इसने रेड गियर ने अपना स्टिकर लोगो लगा के ये अपन को सेल कर रहा है। तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है, रेड गियर की तरफ से ही मिलेगा आपको। और इसका जो डेडिकेटेड सॉफ्टवेयर है वो आपको मैं लास्ट में बताता हूँ कहाँ पे मिलेगा, क्योंकि ये आपको रेड गियर की वेबसाइट पे अभी फ़िलहाल तो नहीं मिल रहा है, जब मैंने लिया था तब, और
थोड़ा सा मैंने ढूंढा तो थोड़ा मुश्किल था डाउनलोड करना, तो मैं आपको डायरेक्ट लिंक दे दूंगा जो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हो इसका, और बहुत अच्छी तरह से काम करता है इसका जो सॉफ्टवेयर है वो, उसमें आपको हर चीज़ मिलेगी। हैं हम इसकी प्राइस के बारे में कि कितने में आपको ये मिल सकता है। तो आपको क्या लगता है मैकेनिकल कीबोर्ड कितने के आते होंगे? मैकेनिकल कीबोर्ड्स अब उल्टा है, तो मैकेनिकल कीबोर्ड्स कितने के आते हैं? सो मैकेनिकल कीबोर्ड्स ऑल नॉर्मल से महंगे ही आते हैं, तो अपन देख लेते हैं ये कितने का है। तो इस पे जो रेट दे रखी है, दे भी रखी है नहीं, हाँ दे रखी है, तो इस पर रेट दे रखी है 4000 रुपये की। तो 4000 का तो नहीं ले सकते, ज़्यादा महंगा हो जाएगा। जैक 4000 का लेना है, 4000 का लेना है कीबोर्ड, जैक ने बोले 4000 का तो नहीं ले सकते। तो ये मुझे पड़ा है 2500 में, मतलब 2500 रुपये का मुझे मिला है ये, और मैंने अमेजोन से ख़रीदा है। तो अगर आप इसको सेल में लोगे तो ये इससे सस्ते में भी मिल जाएगा आपको। तो फिलहाल तो मैंने सेल का वेट नहीं किया है, बट क्या कर सकते हैं, मुझे नीड थी और मुझे लेना था, इसलिए मैंने सेल का वेट नहीं किया है। तो ओवरऑल प्रोडक्ट ये है। और आपको मैं इसके बारे में और बताऊं तो मैंने इसको गेमिंग के लिए लिया था, मैंने इसको। तो जैक को भी बड़ा पसंद आया, गेम्स हमने खेल के देखे, GTA 5 खेला है मैंने, और भी 2-3 गेम खेले, जो रिस्पॉन्स है वो बहुत अच्छा है। और जो लाइटिंग है इसमें आपको 22 स्पेक्ट्रम मोड्स मिलते हैं। अगर मैं कौन सी बात करूँ इसकी ओवरऑल, तो कौन सा में एक ही चीज़ आती है जो मुझे इसकी बेकार लगी, वो है इसके अंदर आपको जो लाइट्स मिलती है वो RGB नहीं मिलेगी। वो जो बटन है उसमें एक सिंगल लाइट लगी हुई है एक ही कलर की, वो जलती है। स्पेक्ट्रम्स चेंज होते हैं, पैटर्न्स आप चेंज कर सकते हो, स्पीड, ब्राइटनेस, ये सब चेंज कर सकते हो, सीमलेसली कर सकते हो, कीबोर्ड के थ्रू भी कर सकते हो और सॉफ्टवेयर के थ्रू भी कर सकते हो। सॉफ्टवेयर में अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट्स में बता देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको इससे रिलेटेड कोई भी दिक्कत है आप मुझे कमेंट्स में बता देना। तो that's it for today. If you like the video, hit the like button, do subscribe and don't forget to hit the bell icon for further notification. Bye bye। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो, जो रेड बटन आपको नीचे दिख रहा है सब्सक्राइब का, उसको तोड़ दो, देखो छोटे छोटे हाथों से उसको दबा दो। मतलब जैक ने बोला है, मैंने नहीं बोला, ये जैक बोल रहा है कि उसको दबा दो। सो अगर वीडियो अच्छा लगा और चैनल पे आपको ये वीडियो और अच्छे लगे हैं तो ऐसे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर दो। व्लॉगिंग चैनल भी है मेरा ये वाला ही, तो आप इसमें जाके व्लॉग्स भी देख सकते हो, जहाँ पे आपको जैक ज़रूर मिलेगा।